ਇਮਾਨਦਾਰ ਤੇ ਸੱਚੀ ਸੁੱਚੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਦੇ ਮਾਲਕ ਸਨ ਸਵਰਗੀ ਸਤੀਸ਼ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ। ਸਵਰਗੀ ਸਤੀਸ਼ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਬਹੁਤ ਹੀ ਚੰਗੇ ਸਹਿਣਸ਼ੀਲਤਾ ਵਰਤੀ ਵਾਲੇ ਇਨਸਾਨ ਸਨ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਘਰ ਪ੍ਰਤੀ ਸੱਚੀ ਸ਼ਰਧਾਵਾਨ ਸਨ। ਹਰ ਇੱਕ ਗਰੀਬ ਦੀਨ ਦੁਖੀਏ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰਨਾ ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਸੁਭਾਅ ਸੀ। ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਕਿਰਤ ਅਤੇ ਚੰਗੇ ਸੰਸਕਾਰਾਂ ਦਾ ਲਾਇਆ ਬੂਟਾ ਮੌਜੂਦਾ ਸਮੇਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਫੁੱਲਿਤ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਬੀਤੇ ਦਿਨੀ ਸਤੀਸ਼ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਆਪਣੀ ਸੰਸਾਰਿਕ ਯਾਤਰਾ ਪੂਰੀ ਕਰਦੇ ਹੋਏ 50 ਤੱਤਾਂ ਵਿੱਚ ਲੀਨ ਹੋ ਗਏ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਵੱਲੋਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਆਤਮਿਕ ਸ਼ਾਂਤੀ ਲਈ ਰੱਖੇ ਗਏ ਗਰੁੜ ਪ੍ਰਾਣ ਪਾਠ ਜੀ ਦੇ ਭੋਗ 12 ਫਰਵਰੀ ਦਿਨ ਬੁੱਧਵਾਰ ਸ਼੍ਰੀ ਰਾਮ ਦਰਬਾਰ ਮੰਦਿਰ ਕਿਚੁਲ ਨਗਰ ਲੁਧਿਆਣਾ ਵਿਖੇ ਪਾਏ ਗਏ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਪੰਡਿਤ ਜੀ ਵੱਲੋਂ ਜੀਵਨ ਅਤੇ ਮੌਤ ਦੀਆਂ ਸੱਚਾਈਆਂ ਬਾਰੇ ਚਾਨਣਾ ਪਾਇਆ ਅਤੇ ਸਭਨਾਂ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਉਸ ਪਰਮ ਪਿਤਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਦਰਸਾਏ ਹੋਏ ਮਾਰਗ 'ਤੇ ਚੱਲਣ ਦੀ ਸਿੱਖਿਆ ਦਿੱਤੀ। ਸਤੀਸ਼ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਆਪਣੇ ਪਿੱਛੇ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਸਦੀਵੇਂ ਵੀ ਛੋੜਾ ਦੇ ਗਏ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਵੱਲੋਂ ਦੁੱਖ ਵਿੱਚ ਇਕੱਤਰ ਹੋਈ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਦਾ ਤਹਿ ਦਿਲੋਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕੀਤਾ ਗਿਆ।
व्यापार में एक अच्छा नाम कमाया और समाज की सेवा में जो अपने पिताजी के पसीनों में चलते थे उनके दिखाए रास्ते पर उनके सुपुत्र भी चलते हैं जिन्होंने अपने पिताजी की इतनी सेवा की कि ये आज के जो लोग पुत्र जिन्होंने अपने पिताजी की खूब सेवा की आज अपने व्यापार में खूब नाम कमा रहे हैं। मैं सबसे पहले श्री अग्नेश मिश्रा जी जो कि भाजपा के कार्यकारी सदस्य हैं उनको मंच पर आमंत्रित करूंगा। शास्त्री जी तो पंडित जी ने अपने उद्बोधन में सब कुछ कह दिया, लोग लोग की सब बातें उन्होंने बता दी, उनके आगे बोलना आत्मा अपने चरण च निवास दे और आए हुए सारे भैन परिवार का परिवार को मैं तब मैं श्री विनीत बाडिया जी जो कि वार्ड नंबर 19 से काउंसलर उनसे बैठी रहूंगा। पंडित जी शोक सभा दे विच एकत्र हुए लुधियाना वासी रिश्तेदार बहुत औखा अंकल लई मैनू श्रद्धांजलि देना मतलब मेरे लिए बहुत औखा काम है। इन्हां दी उंगली फड़ फड़ के जदों मैं तुरदा सी मैनू याद है मिंके होनी और छोटा ब्रदर आशू भाजी दे घर जदों भी आना मतलब बहुत औखा लगता जदों मैं एंटर किया तां मतलब अंकल जुगल अंकल हो गए ਇਹਨਾਂ ਲਈ ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ ਦੇਣਾ ਮੇਰੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਔਖਾ ਕੰਮ ਹੈ ਇਹ ਨਾ ਪੂਰਾ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਘਾਟਾ ਹੈ ਅਤੇ ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੁਛ ਨਾ ਕਹਾਂਗਾ। ਜੈ ਸ਼੍ਰੀ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ। ਵਾਰਡ ਨੰਬਰ 8 ਸੇ ਕਾਉਂਸਲਰ ਚੌਧਰੀ ਜਸਪਾਲ ਜੀ ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ ਜੀ ਔਰ ਅੱਜ ਦੀ ਸਭਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਮਤਾਬ ਭੈਣੋ ਵੀਰੋ ਬਜ਼ੁਰਗੋ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਬੋਲਣ ਵਾਲੇ ਸਾਰੇ ਬੁਲਾਰਿਆਂ ਨੇ ਬੜੇ ਵਿਸਤਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਦੱਸਿਆ ਇਸ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਨਿਵਾਸ ਦੇਣਾ ਔਰ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਉੱਪਰ ਆਪਣਾ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖਣਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭਾਣਾ ਮੰਨਣ ਦਾ ਬਲ ਬਖਸ਼ਣਾ ਔਰ ਇਸੇ ਹੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਸਮਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਚਰਦੇ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਲਾਈਫ ਲਾਈਨ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਸੇ ਸ਼੍ਰੀ ਜਸਵੰਤ ਜੀ ਜਿੱਥੇ ਆਪ ਸਾਰੇ ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ ਦੇਣ ਆਏ ਹਾਂ ਮੈਂ ਇੱਕ ਪੜ੍ਹਨਾ ਇੱਕ ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਸਾਂਝ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ
ਅੱਜ ਦੇਖੋ ਸੰਸਾਰ ਕਿੱਥੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਡੇਂਗੂ ਫੈਲਦਾ ਸਾਨੂੰ ਬਲੱਡ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦਾ, ਸਾਨੂੰ ਦਵਾਈਆਂ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦੀਆਂ, ਇੱਕ ਇੱਕ ਰਾਤ ਦਾ 40-50 ਹਜ਼ਾਰ ਰੁਪਏ ਅਸੀਂ ਹੋਸਪਿਟਲ ਵਿੱਚ ਖਰਚ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਲੱਖਾਂ ਰੁਪਏ ਦੇ ਲੰਗਰ ਲਗਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਨਗਰ ਕੀਰਤਨ, ਸ਼ੋਭਾ ਯਾਤਰਾ, ਇੱਧਰੋਂ ਧਿਆਨ ਹਟਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਵਧੀਆ ਦਵਾਈਆਂ ਦਾ ਲੰਗਰ ਲਗਾਈਏ, ਹੈਲਥ ਸੈਂਟਰ ਖੋਲ੍ਹੀਏ, ਕਲੀਨਿਕ ਖੋਲ੍ਹੀਏ, ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਆਪਣੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਭੈਣ ਭਰਾ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਉਮਰ ਵੱਧ ਸਕੇ, ਇਹੀ ਸਾਡੀ ਸੱਚੀ ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ ਹੋਵੇਗੀ ਲਾਈਫ ਲਾਈਨ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਵੱਲੋਂ। ਮੈਂ ਇਹੀ ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ ਦਿੰਦਾ ਜੀ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਵਸਤਰੋ ਵਸਤਰੰ ਸਮਰਪਿਆਮਿ ਤਿਲਕ ਲਗਾਦਿ, ਵਰਨਮ ਅਕਸ਼ਤਾਮ ਸਮਰਪਿਆਮਿ ਪ੍ਰਚਾਰੋ, ਓਂ ਨਮਸਕਾਰੋ ਗਣੇਸ਼ੇ ਗੋਵਰਧਨੰ। ਜੈ ਜਗਦੀਸ਼ ਹਰੇ ਸਵਾਮੀ ਜੈ ਦੀਨਾਨਾਥ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਸ਼੍ਰੀ ਰਾਮ
ज्ञानानंद सरो सर्वशक्तिमान एकवाति प्यार परमेश्वर परम पुरुष त्यागो देवादि देव है उसको बार बार नमस्कार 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 ਕਪੜੀ ਕੁਟਲ ਗੁਗਰਮੀ ਅਨੇ
ਬਜਰੇ ਰਾਮ।
जीव के जन्म जन्मांतरों के पाप नष्ट हो जाते हैं और मनुष्य आवागमन के कुचक्रों से मुक्त हो जाता है। ऐसा परमपिता परमेश्वर का नाम है तो सभी अपनी जीवा से परमात्मा का नाम लेंगे। हरि शरणम् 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 दयाल
चालू राम की शरणम कृपालु कृष्ण की शरणम दयालु राम की शरणम कृपालु कृष्ण की शरणम हरि शरणम शर्मा जी को शोक श्रद्धांजलि देने के लिए शोक सभा में उपस्थित हुए हैं। बंदा कुछ नहीं, मनुष्य अगर हजार वर्ष तक भी रोता रहे, शोक करता रहे, तो भी गया हुआ प्राणी वापिस लौट करके दिखाई देने वाला नहीं है। अगर अवश्य होने वाले भावों का यदि कुछ उपाय होता तो भगवान श्री रामचंद्र जी, युधिष्ठिर जी ये दुख ना पाते, ये संसार
मृत्यु लोक है जहां पर हम विचरण कर रहे हैं, और जो भी प्राणी इस संसार में आया है उसको जाना अवश्यमेव है। आए हैं सो जाएंगे, राजा रंक फकीर, कोई सिंहासन चढ़ चला, कोई बांधे जात जंजीर। जो प्राणी संसार में आया है उसको जाना अवश्यमेव है, पर जाने जाने में भी फर्क है। कुछ लोग जैसे कि स्वर्गीय श्रीमान सतीश शर्मा जी थे, ऐसे पावन पवित्र धर्मात्मा लोग, प्रभु के अनन्य भक्त, ऐसे लोग जो हैं भगवान के धाम में जाते हैं। और कुछ लोग इस मनुष्य शरीर को पाकर जो भगवान का सुमिरन नहीं करते, सत्कर्म नहीं करते, सिर्फ अपना ही पेट भरने में लगे रहते हैं, ऐसे लोगों के लिए गरुड़ पुराण में बतलाया है कि नर्क में ऐसे लोग जाते हैं। नर्क भी जैसे योनियां 84 लाख है ना, गरुड़ पुराण में बतलाया है कि नर्क भी 84 लाख है, जिनमें जीवों को अनेक अनेक पीड़ाएं पहुंचाई जाती हैं। तो इस मनुष्य जन्म की सार्थकता इसको पाकर अगर हम भगवान का सुमिरन करते हैं, जैसे कि स्वर्गीय श्रीमान सतीश शर्मा जी थे, भगवान के अनन्य भक्त थे, ऐसे लोग ही आवागमन के चक्कर से मुक्त हो पाते हैं, नहीं तो ये 84 लाख योनियां फिर हमारे लिए तैयार है जो भगवान का सुमिरन सत्कर्म धर्म नहीं करते। ये 84 लाख योनियां कौन कौन सी हैं? जल चल, जल में जो जीव जंतु रहते हैं उन योनियों में जाना पड़ता है। कितनी योनियां गिनते रहो, थल चल, ऊंट गधा भैंस घोड़ा कूकर शुकर, इन योनियों में जाना पड़ता है। नवचर, आकाश में उड़ने वाली पंछियों की योनियों में जाना पड़ता है। और बोलो स्थावर आदि योनियां, लता पेड़ गुलम पर्वत पहाड़, इन योनियों में जाना पड़ता है, तब कहीं जाकर ये मनुष्य देह मनुष्य शरीर हमको प्राप्त होता है। और इसमें कोई हमारी उपलब्धि नहीं है इस मनुष्य शरीर को पाने में, ये शरीर भी हमको भगवान की कृपा से प्राप्त होता है, क्योंकि भगवान करुणा निधि है, दयालु है भगवान। भगवान देखते हैं कि जीव भगवान से वादा करके आए हैं, और वो वादा क्या है कि हम आना पड़े अर्थात आवागमन के चक्कर से हम मुक्त हो जाएंगे। एक बार आप मौका दे दीजिए प्रभु से, पेट में माता के गर्भ में बच्चे को दुख होता है, वो दुख ना तो पहले कभी हुआ होगा ना आगे कभी होगा, इतना दुख होता है। कोई ये पंडित जी, कोई ये बाबा लोग नहीं वादा करके आए कि भगवान का नाम लेंगे, हम सभी वादा करके आए हैं, दुखी होते हैं ना माता के गर्भ में, मल मूत्र पिष्ठा के दुर्गंधी गड्ढे में जन्म होता है बच्चे का है। आपको मैं कह दूं कि भैया कूड़ा करकट के पास बैठ जाओ एक घंटा, आप नाक बंद करोगे, कहेंगे नहीं हमसे नहीं बैठा जा सकता, पर जीव को मल मूत्र के गड्ढे में 9 महीने तक रहना पड़ता है, कितना दुख होता है बताइए। और
मल मूत्र के गड्ढे में सोता है जीव, इतना दुख होता है। दुख में हम किसको याद करते हैं? भगवान को। दुख में सुमिरन सब करे, सुख में करे ना कोई, जो सुख में सुमिरन करे तो दुख काहे को होई। दुख में हमको स्वाभाविक भगवान की याद आ जाती है, भगवान का सुमिरन करते हैं, भगवान से प्रार्थना करते हैं कि हे परमपिता परमेश्वर, आप जो है हमें यहाँ से बाहर निकालिए, मुझे बड़ा दुख हो रहा है। भगवान दयालु मौका दे देते हैं। और फिर जब बालक का जन्म होता है, बालक बाहर निकलू की बनाई हुई माया, भगवान की बनाई हुई माया जीव को मोहित कर लेती है और बाल्य अवस्था खेल में गवा देता है, युवा अवस्था विषय भोगों में स्त्री के संग में धन कमाने में गवा देता है, और वृद्ध अवस्था जो है रोगों से ग्रसित होकर बड़े बड़े रोग बड़े बड़े व्याधियां शरीर में लग जाती हैं और अत्यंत दुर्लभ नरदेह को वृथा ही नष्ट कर देता है, है? और हमारे धर्म शास्त्रों में तो बतलाए कि जब मरने का समय होता है तो अंत समय में देवताओं जैसी दृष्टि हो जाती है, सारा संसार एकाकार मालूम होता है, सारे जो भी कर्म हमने किए होते हैं सब हमें दिखने लग जाते हैं, और जीव पड़ा पड़ा सोचा करता है, दुखी होता है कि जो काम मैंने करना था वो काम मैंने किया ही नहीं। वो काम क्या था? भगवान का भजन, सुमिरन, सत्कर्म, ये मैंने किया ही नहीं। अब पछताए होत क्या, जब चिड़िया चुग गई खेत। अब तो मृत्यु तेरे सामने है, अब तू रो रहा है, पश्चाताप कर रहा है, क्या लाभ होने वाला है? भाइयों, भगवान का नाम ही सत्य है। भगवान शिव शंकर भी माता पार्वती को कहते हैं, सुनो उमा कहूं अनुभव अपना, सत हरि भजन जगत सब सपना। हमें सभी संतों ने ये नाम के बारे में ही बतलाया, भगवान के नाम की महिमा ही गाई, पर हम लोगों के दिमाग में पड़ती नहीं बातें भगवान के नाम की या साधु संतों की बात नहीं पड़ती। और बातें तो हमें सीख ली हैं, स्कूलों में चले गए, कॉलेजों में चले गए, फैक्ट्री में काम कैसे करना है, जैकेट कैसे बनानी है, हैं, दुकान कैसे चलानी है, तो माँ बाप ने सिखा दिया, पर जो भगवान का सुमिरन है, भजन है, उसके बारे हमें बताया ही नहीं। बताया भी तो हमने सुना ही नहीं, ध्यान ही नहीं दिया। कबीर साहब ने कहा, कोई तन दुखी कोई मन दुखी, कोई धन बिन रहत उदास, थोड़े थोड़े सब दुखी, सुखी राम के दास। कोई भी व्यक्ति अपने हृदय पर हाथ रख के कह दे कि मैं सुखी हूं, कोई तन से दुखी है, किसी को रोग है शरीर में, कोई मन से दुखी है, मानसिक चिंताएं बनी हुई है, कोई धन बिन रहत उदास, कोई धन के पीछे छट पटा रहा है, सुबह शाम दिन रात एक कर रखा है, विदेशों में लोग जा जाके 18-18 घंटे काम कर रहे हैं।
ਕੋਈ ਤਨ ਦੁਖੀ, ਕੋਈ ਮਨ ਦੁਖੀ, ਕੋਈ ਧਨ ਬਿਨ ਰਹਿਤ ਉਦਾਸ, ਥੋੜੇ ਥੋੜੇ ਸਭ ਦੁਖੀ, ਸੁਖੀ ਰਾਮ ਕੇ ਦਾਸ। ਭਾਈਓ, ਵਹੀ ਵਿਅਕਤੀ ਸੁਖੀ ਹੈ ਜੋ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਮੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰਾਮ ਨਾਮ ਕਾ ਸੁਮਿਰਨ, ਭਗਵਾਨ ਕਾ ਨਾਮ ਸੁਮਿਰਨ ਕਰਤਾ ਹੈ। ਅਭੀ ਸਵਰਗੀਏ ਸ਼੍ਰੀਮਾਨ ਸਤੀਸ਼ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਕੀ ਆਤਮਿਕ ਸ਼ਾਂਤੀ ਕੇ ਲੀਏ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਬਾਣੀ ਕਾ ਪਾਠ ਹੋ ਰਹਾ ਥਾ। ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਬਾਣੀ ਕਿਆ ਹੈ? ਭਗਵਾਨ ਰਾਮ ਕੇ ਨਾਮ ਕੀ ਮਹਿਮਾ ਹੀ ਇਸਮੇ ਗਾਈ ਹੋਈ ਹੈ, ਭਗਵਾਨ ਕੇ ਨਾਮ ਕੀ। ਤੋ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਨੇ ਵੀ ਹਮੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਭਗਵਾਨ ਕੇ ਨਾਮ ਕੀ ਮਹਿਮਾ ਕੀ, ਨਾਨਕ ਦੁਖੀਆ ਸਭ ਸੰਸਾਰ ਸੋ ਸੁਖੀਆ ਜੋ ਨਾਮ ਆਧਾਰ, ਜਿਸਨੇ ਨਾਮ ਕੀ ਕਮਾਈ ਕੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਨੇ ਕਿ ਫੈਕਟਰੀ ਵਾਲਾ ਕਰੋੜੋ ਅਰਬੋ ਰੁਪਿਆ ਜੋੜ ਲੋਗੇ ਬੇਟਾ ਤੋ ਆਪ ਸੁਖੀ ਹੋ ਜਾਓਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਹਮਾਰੀ ਤੋ ਧਾਰਨਾ ਅਧਿਕਤਰ ਲੋਕੋ ਕੀ ਯਹੀ ਬਣੀ ਹੋਈ ਹੈ ਕਿ ਪੈਸੇ ਸੇ ਹਮਕੋ ਸੁਖ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਭੁੱਲ ਜਾਓ, ਪੈਸੇ ਸੇ ਸੁਖ ਮਿਲਣੇ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਮੀਰਾ, ਮੀਰਾ ਕੇ ਪਾਸ ਕੋਈ ਕਮੀ ਥੀ ਬਤਾਈਏ, ਹੈ ਹਜ਼ਾਰੋਂ ਨੌਕਰ ਦਾਸ ਦਾਸੀਆਂ ਉਸ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਰਾਮ ਨਾਮ ਕੇ ਹੀਰੇ ਮੋਤੀ ਮੈਂ ਲਿਖ ਰਾਮ ਗਲੀ ਗਲੀ, ਲੈ ਲੋ ਰੇ ਕੋਈ ਰਾਮ ਕਾ ਪਿਆਰਾ ਸ਼ੋਰ ਮਚਾਊਂ ਗਲੀ ਗਲੀ। ਕਿਆ ਲੋੜ ਥੀ ਇਸਕੋ, ਹਮਾਰੇ ਪਾਸ ਏਕ ਦੋ ਕਰੋੜ ਪਾਂਚ ਕਰੋੜ ਹੋ ਜੇ ਸਭ ਅਹੰਕਾਰੇ ਫਿਰਦੇ ਹੈ। ਕਈ ਲੋਕ ਤੋਂ ਭਗਵਾਨ ਕੇ ਆਕੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਝੁਕਣਾ ਚਾਹਤੇ, ਕੋਈ ਬ੍ਰਾਹਮਣ ਹੈ ਕੋਈ ਸੰਤ ਹੈ ਉਸਕੋ ਪ੍ਰਣਾਮ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹਤੇ। ਤੋ ਭਾਈਓ, ਯੇ ਭਗਵਾਨ ਕਾ ਨਾਮ ਜੋ ਹੈ, ਯੇ ਇਸੀ ਸੇ ਭਗਵਾਨ ਕੇ ਨਾਮ ਸੇ ਹੀ ਹਮਕੋ ਸੁਖ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਣੇ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਔਰ ਭਗਵਾਨ ਕੀ ਖੁਰਾਕ, ਇੱਕ ਔਰ ਬਾਤ ਬਤਾਤਾ ਹੂੰ, ਭਗਵਾਨ ਕੀ ਖੁਰਾਕ ਅਹੰਕਾਰ ਹੀ ਹੈ, ਜੀਵ ਕੋ ਉਸਕਾ ਅਹੰਕਾਰ ਹੀ ਮਾਰਤਾ ਹੈ। ਤੋ ਕਭੀ ਵੀ ਜੀਵਨ ਮੇ ਅਹੰਕਾਰ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਏ। ਕਵੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ, ਵੋ ਤੈਰਤੇ ਤੈਰਤੇ ਡੂਬ ਗਏ, ਵੋ ਤੈਰਤੇ ਤੈਰਤੇ ਡੂਬ ਗਏ ਜਿਨ੍ਹੇ ਖੁਦ ਪਰ ਗੁਮਾਨ ਥਾ, ਔਰ ਵੋ ਡੂਬਤੇ ਡੂਬਤੇ ਤੈਰ ਗਏ ਜਿਨ ਪਰ ਤੂੰ ਮਿਹਰ ਪਾਨ ਥਾ। ਜਿਸ ਪਰ ਭਗਵਾਨ ਕੀ ਕਿਰਪਾ ਹੋਤੀ ਹੈ ਉਸਕੇ ਜੀਵਨ ਮੇ ਆਨੰਦ ਹੀ ਆਨੰਦ ਹੈ। ਕਬੀਰਾ ਸਭ ਜਗ ਨਿਰਧਨਾ, ਧਨਵੰਤਾ ਨਹੀਂ ਕੋਈ, ਕੋਈ ਧਨਵਾਨ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਕਬੀਰਾ ਸਭ ਜਗ ਨਿਰਧਨਾ, ਧਨਵੰਤਾ ਨਹੀਂ ਕੋਈ, ਧਨਵੰਤਾ ਸੋ ਜਾਣੀਓ ਜਾਗੋ ਰਾਮ ਨਾਮ ਧਨ ਹੋਈ। ਕੌਣ ਹੈ ਧਨਵਾਨ? ਜਿਸਨੇ ਨਾਮ ਕੀ ਕਮਾਈ ਪ੍ਰਗਟ ਕੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਨਾਮ ਕਾ ਸੁਮਿਰਨ ਨਾਮ ਕੀ ਕਮਾਈ ਕੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਵਹੀ ਅਸਲੀ ਮੇ ਜੀਵ ਜੋ ਹੈ ਸੁਖੀ ਹੈ। ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਧਨ ਤੋਂ ਯਹੀ ਰਹਿ ਜਾਤਾ ਹੈ, ਇਹ ਧਨ ਇਸ ਲੋਕ ਮੇ ਤੋ ਹਮਕੋ ਹਮਾਰੇ ਕਾਮ ਆ ਸਕਤਾ ਹੈ, ਪਰੰਤੂ ਪਰਲੋਕ ਮੇ ਯੇ ਕਾਮ ਆਨੇ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਔਰ ਇਸ ਲੋਕ ਮੇ ਤੋ ਹਮ ਥੋੜੇ ਸਮੇਂ ਕੇ ਲਈ ਆਏ ਹੈ, ਹੈ ਪਰਲੋਕ ਤੋ ਹਮ ਸਭੀ ਨੇ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਹੈ ਬਾਤ ਵਿਡੰਬਨਾ ਇਸ ਬਾਤ ਕੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਕੋਈ ਕਨੇਡਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਨੇ ਦਿੱਲੀ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਬੋਂਬੇ ਜਾਣਾ ਹੈ,
वो अपने सामान की तैयारी पहले करना शुरू कर देता है। कई महीने पहले पास में जाना हो, लोकल जाना हो, तो कई दिन पहले, है ना, करते हैं ना तैयारी हम लोग। और विदेश में जाना हो तो 6-6 महीने पहले तैयारी करना शुरू कर देते हैं। पर जहां सबने जाना है वहां की तैयारी कोई भी नहीं करता। ये सोचते हैं फलाना चला गया, हमारा कुछ होने वाला नहीं है। भाइयों, ये जो घटना घट रही है, ये सभी ना सभी एक दिन सभी के साथ ये घटना घटित होनी है। जीवन जीना झूठ है और मृत्यु सत्य है। भगवान श्री कृष्ण जी ने गीता में कहा है, जातस्य हि ध्रुवो मृत्युर ध्रुवम जन्म मृतस्य च। हे अर्जुन, जिसका जन्म होता है उसकी मृत्यु निश्चित है, और जिसकी मृत्यु होती है उसका जन्म भी निश्चित है। चाहे वो गधा बने, चाहे कौन सी योनि में जाए, चाहे दोबारा मनुष्य बने, पर जन्म होता ही है। जन्म किसका नहीं होगा, जो भगवान का नाम सुमिरन करता है, सत्कर्म करता है, वो आवागमन के चक्कर से छूट जाता है। ये बतलाया गया शास्त्रों में। हमारे मनुष्य जीवन की सार्थकता किसमें है? मनुष्य जीवन की सार्थकता इसमें है कि ये जो हमारा शरीर है ये अस्थिर है। अस्थिर मतलब सदा रहने वाला नहीं है। ये सामने कई लोगों की 10 साल पहले कुछ भी नहीं था, आज बहुत कुछ है। और कहीं ऐसे भी देखे होंगे जिनके पास 10 साल पहले अपने हेलीकॉप्टर हवाई जहाज थे, उनके पास अब खाने को दाने भी नहीं है। ये शरीर भी अस्थिर है, ये धन भी अस्थिर है। जो इस अस्थिर शरीर से, अस्थिर धन से स्थिर धर्म कमाता है, भगवान के नाम की कमाई करता है इस मनुष्य शरीर को पाकर, और इस धन का सदुपयोग करता है दान देकर, जेब नहीं होती, सब यही रह जाता है। जाता क्या है? अरे जो शुभ अशुभ कर्म जीवन किए होते हैं वही उसके साथ जाते हैं। तो अशुभ करने क्यों भाई? इस मनुष्य शरीर को पाकर सत्कर्म करने चाहिए, भगवान का नाम सुमिरन करना चाहिए। मैं बतला रहा था कि हम परलोक की तैयारी नहीं करते, ये धन तो इधर ही रह जाएगा, भाई बंधु रिश्तेदार सब यही रह जाएंगे। परलोक में कौन सा धन चलता है, क्या काम आएगा? भगवान का नाम ही काम आएगा। इसलिए ज्यादा से ज्यादा भगवान का नाम सुमिरन करना चाहिए। एक भजन, इसके बाद मैं परम पूजनीय गुरु जी को प्रवचन के लिए कहूंगा। अंत वेले सब तैनु छड़ जान गे, अंत वेले सब तैनु छड़ जान गे, करम तेरे सामने तेरे आन गे, करम तेरे सामने आन गे, करम तेरे सामने तेरे आन गे,
संसार में जब से प्राणी होश संभालता है तभी से मेरा मेरी करता है। तो कहा है क्यों करता है मेरा मेरी, कौन सी वस्तु है इसमें तेरी, कोई तेरी नहीं है यहाँ पर। क्यों करता है मेरा मेरी, कौन सी वस्तु है इसमें तेरी, हो जाएगी एक दिन सुहा की ढेरी, सुहा मैंने रात की ढेरी बन जाएगी और उस ढेरी को अस्थियों को गंगा जी में प्रवाहित कर दिया जाता है। तो कहने का अभिप्राय यह है कि समय और मृत्यु का कोई पता नहीं किस समय मृत्यु आ जाए। हमको ये तो मालूम है कि मृत्यु आएगी, ये बालक से लेकर के वृद्ध तक को ये मालूम है। हमारे सनातन धर्म का अंत्येष्टि क्रिया करने का, उस क्रिया कर्म करने से ही दिवंगत आत्मा की सदगति होती है। तो ये गरुड़ प्राण की कथा जिस भी किसी आत्मा की शांति के लिए रखी जाती है, भगवान सचिदानंद आनंद की कृपा से उस दिवंगत आत्मा की सदगति। एक प्राणी थे और कर्मठ थे, कर्म पर विश्वास करने वाले थे और कोई गरीब आदमी उनकी सहायता के लिए हर समय तत्पर रहते थे। तो मैंने कल गरुड़ प्राण वो क्या अखबार पढ़ा सुबह, तो उसमें पहलवान लिखा हुआ था। तो मैं सोचा कि पहलवानी करते थे, वो पहलवान नहीं थे, कभी दारा सिंह के साथ भी कभी सुनने में आया है एक दो बार वो गए हैं कुश्ती करने देखने के लिए। वो प्रत्येक प्राणी के जो गरीब को सताता था उसके काम आते। तो मैंने ये जब सुना पता लगा तो मेरे को एक कुछ कवि की पंक्ति याद आ गई कि
कवि ने कहा है कि फूल बनके मुस्कराना है जिंदगी, रोते हुए को हंसाना है जिंदगी, अपने लिए तो सभी जीते हैं, औरों के काम आना है जिंदगी। ये जो बातें मैंने कही ये पूर्णतया श्री सतीश शर्मा जी के ऊपर घटती थी। वे बहुत अच्छे प्राणी थे और उन्होंने बहुत सत्कर्म किए। उनके चले जाने से उनके धर्म पत्नी श्रीमती कविता शर्मा जी के ऊपर तो एक दुखों का पहाड़ जो है आ पड़ा। मैं देख रहा हूँ 8-10 दिन से घर जा रहा हूँ, तो घर पर जाकर के भी वो देखता था, जब भी कोई बात होती थी उनकी आंखों से अश्रु धारा जो है बहने लगी। तो मैंने बहुत समझाया कि आए हैं तो जाएंगे, जो जो हमारे धर्म शास्त्र, क्योंकि जो तन लागे सो तन जाने। जिसके साथ घटना घटते आनंदित रहते थे तो उनके बड़े बेटे श्रीमान मोहित शर्मा और पुत्र वधु श्रीमती मेघा शर्मा जी को भी बड़ा भारी दुख हुआ। छोटे सुपुत्र विनीत शर्मा और धर्म पत्नी श्री पलक शर्मा जी को भी बड़ा भारी दुख हुआ। भाभी जो है मंजू शर्मा, समस्त शर्मा परिवार को बड़ा भारी दुख हुआ। रिश्तेदारों को, सगे संबंधियों को, बहनों को, बहनोइयों को, पोत्रों को, दोहोत्रों को और भी मित्रों को बड़ा भारी दुख हुआ। मैं परमपिता परमेश्वर से ये प्रार्थना करता हूँ कि ये सभी को दुख, महान दुख सहन करने की शक्ति दे। कवि कहता है प्रत्येक सियोग समय पाकर के बियो, फूल न बाग में ऐसा खिला, खिल करना जिसे मुरझाना पड़ा। मेरे दोस्त ये दुनिया नश्वर है, जिसे आना पड़ा उसे जाना पड़ा। तो जाने जाने में भी अंतर है। मैं देख रहा हूँ कि यहाँ लुधियाना के प्रत्येक प्राणी, चाहे सामाजिक हो, चाहे धार्मिक हो, चाहे राजनैतिक हो, वो सब यहाँ पर स्वर्गीय श्री सतीश शर्मा जी को शोक सभा में श्रद्धांजलि समर्पित करने के लिए उपस्थित हैं। अब मैं श्रीमान राजेश जैन जो है उनको, जो वो भी वो उनको शोक सभा से आए हुए शोक संदेश पढ़ेंगे। ओम शांति। सतीश शर्मा जी की आज शोक सभा में हम सब एकत्र हुए हैं। श्री सतीश शर्मा जी जो कि पहलवान के नाम से प्रसिद्ध थे, उनकी धर्मपत्नी श्रीमती कविता शर्मा जी और उनके दोनों पुत्र मोहित जी और विनीत जी, जिन्होंने व्यापार में एक अच्छा नाम कमाया और समाज की सेवा में जो अपने पिताजी के पसीनों में चलते थे, उनके दिखाए रास्ते पर उनके सुपुत्र भी चलते हैं, जिन्होंने अपने पिताजी की इतनी सेवा की कि ये आज के जो युग में हम कहते हैं कि बच्चों ने अपने पिताजी के लिए जितनी सेवा की वो एक उदाहरण है हम सबके लिए कि अपने पिताजी की किस प्रकार सेवा करनी चाहिए। श्री सतीश जी का जन्म 23/5/57 को हुआ, जो कि 2/2/2020 को उनका स्वर्गवास हुआ। उनके स्वर्गवास की खबर जब व्यापार जगत में आई
तो सारे व्यापार जगत में बहुत ही सन्नाटा छा गया कि इतने अच्छे प्राणी जो हमेशा दानवीर के नाम से मशहूर थे, हर समय दान देना उनकी फितरत में रहता था, कोई भी उनके पास लोड़मंद आदमी पहुंचता था तो वो उसकी बहुत हेल्प करते थे। जिनके दो भाई और चार बहनें थी, पूरे परिवार को उन्होंने ऐसे संजोए रखा था कि जैसे घर का लाडला पुत्र चला गया, जिसके बाद पूरे घर में भी खामोशी सी हो गई। दोनों पुत्र जिन्होंने अपने पिताजी की खूब सेवा की, आज अपने व्यापार में खूब नाम कमा रहे हैं। मैं सबसे पहले श्री अग्नेश मिश्रा जी, जो कि भाजपा के कार्यकारी सदस्य हैं, उनको मंच पर आमंत्रित करूंगा। वो बात शास्त्री जी, वैसे तो पंडित जी ने अपने उद्बोधन में सब कुछ कह दिया, लोग लोग की सब बातें उन्होंने बता दी, उनके आगे बोलना सोच रहा कि मैं छोटे भाई में सजा की जाऊ। मेरा इस परिवार के नाल 1967 जो मुगल जी जी के बड़े भाई राष्ट्रीय सुखराम के प्रचारक थे, 7 साल तो बाद जो घर वापस गए तो साथी का रिश्ते के नाते मेरी छोटी भैन मंजू का सहयोग शुक्र किशोर जी नाम सतीश जी के बड़े भाई के नाम 1975 शादी हुई। उस तो बाद इस परिवार के नाल रिश्ता संबंध जुड़ गया। कृष्ण देव जी पिता जी इन्होंने स्पष्ट जीवन जिन्होंने के सादगी जीवन और मेहनत के नाल सारे परिवार को पढ़ाया लिखाया और गया। युगल जी जिन्होंने समाज के अंदर अपना स्थान बनाया, जो अतवाद का दिन से पंजाब के अंदर राष्ट्रीय सुरक्षा समिति के नाम से राष्ट्रीय संसद संघ ने समिति बनाई थी, पंजाब के अंदर हालात ठीक रहे उस नाते सारे पंजाब में भ्रमण किया उन्होंने। और सी जी के बारे में मेरे छोटे भाई की दुकान है बुक्स मार्केट के अंदर, अक्सर घंटा दो घंटे रोज आपने बैठना। जो 1983 के अंदर आदम स्वरूप जी की बेटी कविता के नाल शादी हुई, परिवार अपना सी क्योंकि कविता जी के बड़े भाई मनोज जी ना मेरे बिजनेस लिंक से दोनों ही परिवारों के बीच, यानी इधर मेरी भैन और मनोज जी भैन, पर किसी भी प्रकार की कोई शिकायत नहीं परिवार को। भैन सी जी दियाँ कामता जी तृप्ता जी सुजोगता जी नीलम सब अपने अपने परिवार में सुखी ने, किसी चीज की कमी नहीं, पर जो है घाटा परिवार को पिया ये पूरा होने वाला नहीं। जिसे परिवार ने मोहित ने मरीज ने बच्चा ने कविता भैन ने सेवा की है, वो भी एक समाज के अंदर मिसाल है।
ਮੈਂ ਪਰਮਪਿਤਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਜੀ ਅੱਗੇ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਨਿਵਾਸ ਦੇਣ ਔਰ ਆਏ ਹੋਏ ਸਾਰੇ ਭੈਣ ਭਰਾਵਾਂ ਦਾ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਮੈਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸ਼੍ਰੀ ਵਨੀਤ ਬਾਜਵਾ ਜੀ ਜੋ ਕਿ ਵਾਰਡ ਨੰਬਰ 19 ਦੇ ਕੌਂਸਲਰ ਉਸੇ ਬੈਠੇ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਪੰਡਿਤ ਜੀ ਸ਼ੋਕ ਸਭਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਕੱਤਰ ਹੋਏ ਲੁਧਿਆਣਾ ਵਾਸੀ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ, ਬਹੁਤ ਔਖਾ ਅੰਕਲ ਲਈ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ ਦੇਣਾ, ਮਤਲਬ ਮੇਰੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਔਖਾ ਕੰਮ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਉਂਗਲੀ ਫੜ ਫੜ ਕੇ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਤੁਰਦਾ ਸੀ, ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ ਮਿੰਕੇ ਹੋਣੀ ਔਰ ਛੋਟਾ ਬ੍ਰਦਰ ਆਸ਼ੂ ਭਾਜੀ ਦੇ ਘਰ ਜਦੋਂ ਵੀ ਆਉਣਾ, ਮਤਲਬ ਬਹੁਤ ਔਖਾ ਲੱਗਦਾ। ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਐਂਟਰ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਮਤਲਬ ਅੰਕਲ ਜੁਗਲ ਅੰਕਲ ਹੋ ਗਏ, ਇਹਨਾਂ ਲਈ ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ ਦੇਣਾ। ਮੇਰੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਔਖਾ ਕੰਮ ਹੈ, ਇਹ ਨਾ ਪੂਰਾ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਘਾਟਾ ਹੈ ਅਤੇ ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੁਛ ਨਾ ਕਹਾਂਗਾ। ਜੈ ਸ਼੍ਰੀ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ। ਵਾਰਡ ਨੰਬਰ 8 ਸੇ ਕੌਂਸਲਰ ਚੌਧਰੀ ਜਸਪਾਲ ਜੀ, ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ ਜੀ। ਅੱਜ ਦੀ ਸਭਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਮੇਰੀਆਂ ਮਾਤਾਵਾਂ ਭੈਣਾਂ ਵੀਰੋ ਬਜ਼ੁਰਗੋ, ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਬੋਲਣ ਵਾਲੇ ਸਾਰੇ ਬੁਲਾਰਿਆਂ ਨੇ ਬੜੇ ਵਿਸਤਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਦੱਸਿਆ ਸਤੀਸ਼ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਬਾਰੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਸਾਰੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੱਕੇ ਨਾਮ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਲੋਕ ਜਾਣਦੇ ਹੋਣ, ਭਲਵਾਨ ਜੀ ਦੇ ਨਾਮ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਾਣਦੇ ਸੀ। ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੜਾ ਪਿਆਰ ਬਣਾਇਆ, ਸਮਾਂ ਜਾਇਜ਼ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟਾਈਮ ਲਈਏ। ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਇਹੀ ਬੇਨਤੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹਾਂਗੀ, ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਰਮੇਸ਼ ਜੀ ਨੇ ਬੋਲਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰਮ ਜੋਗੀ ਲਾਇਆ, ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਆਪਣੇ ਆਪ 'ਚ ਇੱਕ ਮਾਇਨੇ ਰੱਖਦਾ, ਇਹਦਾ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਇੱਕ ਅਰਥ ਹੈ। ਬੜੇ ਘੱਟ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਜਿਹੜਾ ਲੱਗਦਾ, ਔਰ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਇਹੀ ਬੇਨਤੀ ਕਰੂੰਗਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਪਿਤਾ ਦੇ ਦੱਸੇ ਹੋਏ ਰਸਤੇ ਦੇ ਉੱਪਰ ਚੱਲ ਕੇ ਉਸੇ ਹੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪਿਆਰ ਸਤਿਕਾਰ ਲਗਨ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬਣਾਓ, ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਇਹ ਲੱਗਣ ਕਿ ਸਰੀਰਕ ਤੌਰ 'ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਹਨ, ਪਰ ਆਤਮਿਕ ਤੌਰ 'ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਯਾਦਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਪਿਆਰ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਕੰਮ ਹੈ ਸਮਾਜ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਉਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇੱਕ ਰੂਹ ਇੱਕ ਤਾਜ਼ੀ ਰੂਹ ਵਾਂਗੂ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਵਿਚਰਦੀ ਰਹੇ। ਔਰ ਪਰਮਪਿਤਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਕਿ ਇਸ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਨਿਵਾਸ ਦੇਣਾ ਔਰ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਉੱਪਰ ਆਪਣਾ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖਣਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭਾਣਾ ਮੰਨਣ ਦਾ ਬਲ ਬਖਸ਼ਣਾ, ਔਰ ਇਸੇ ਹੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਸਮਾਜ ਵਿੱਚ ਵਿਚਰਦੇ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਲਾਈਫ ਲਾਈਨ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਸੇ ਸ਼੍ਰੀ ਜਸਵੰਤ ਜੀ, ਗੁਡ ਈਵਨਿੰਗ। ਜਿੱਥੇ ਆਪ ਸਾਰੇ ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ ਦੇਣ ਆਏ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਪੜ੍ਹਨਾ ਇੱਕ ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਸਾਂਝ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਅਸੀਂ ਰਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ ਪੰਜਾਬ, ਇਹਨੂੰ ਨੈੱਟ 'ਤੇ ਸਰਚ ਕਰ ਲੈਣਾ ਕੈਪੀਟਲ ਆਫ ਕੈਂਸਰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ। ਮੇਰੀ ਗੱਲਾਂ ਇੱਕ ਦੋ ਮਿੰਟ ਸਾਰੇ ਤਵੱਜੋ ਦੇਣਾ ਜ਼ਰਾ। ਇੱਕ ਸਾਡੇ ਦੋਸਤ ਨੇ ਕੁਲਵੰਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਧਾਲੀਵਾਲ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵਰਲਡ ਕੈਂਸਰ ਕੇਅਰ ਇੱਕ ਸੰਸਥਾ ਬਣਾਈ, ਵਰਲਡ ਕੈਂਸਰ ਕੇਅਰ, ਪਤਾ ਕਿਉਂ ਬਣਾਈ ਸੀ? ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾ ਮਦਰ ਨੂੰ ਇਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸੀ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਅੱਜ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਤੇ ਚਲੀ ਗਈ ਇਸ ਕਰਕੇ, ਪਰ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਦੀ ਮਾਂ ਨਾ ਚਾਹੀਏ। ਤੇ ਇਹ ਸਾਡੇ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਵੀਰ ਮੋਹਿਤ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਇਹ ਗੱਲ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਭਾਵ ਚੁੱਕੇ ਸਨ, ਤੇ ਸਾਡੀ ਸੰਸਥਾ ਲਾਈਫ ਲਾਈਨ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਜਿਹਦੇ ਲਈ ਮੈਂ ਖੜਾ ਹੋਇਆ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ,
ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਸੰਸਥਾ ਬਣਾਈ ਸੀ, ਦੋ ਤਿੰਨ ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ, ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਬੁੱਢੇ ਦਰਿਆ ਦੇ ਉੱਪਰ ਕੰਮ ਕੀਤਾ, ਜਾਗ੍ਰਿਤੀ ਪੈਦਾ ਹੋਈ। ਉਸ ਤੋਂ ਉਪਰੰਤ ਹੁਣ 3 ਸਾਲ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਕੈਂਸਰ ਕੈਂਪ ਲਗਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਫਰੀ ਆਫ ਕੋਸਟ। ਮੈਂ ਸਮਝਣਾ ਸੱਚੀ ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਿੰਨੇ ਵੀਰ ਭੈਣਾਂ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਨਾ, 25 ਮਾਰਚ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਕੈਂਪ ਲਗਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਫਰੀ ਟੈਸਟ ਹੋਣੇ ਨੇ ਸਾਰੇ ਕੈਂਸਰ ਦੇ, ਤਾਂ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਟ੍ਰੇਸ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਆਪਾਂ ਕਿਸੇ ਵੀਰ ਭੈਣ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਰ ਵਧਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਅਵੇਅਰ ਹੋ ਜਾਈਏ। ਆਪਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਇਹ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ ਹੈ ਲਾਈਫ ਲਾਈਨ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਵੱਲੋਂ 25 ਮਾਰਚ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਮੋਹਿਤ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਦੀ ਫੈਕਟਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਹੈਲਥ ਸੈਂਟਰ ਵੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਮੋਹਿਤ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਸਾਡੇ ਬੜੇ ਅਗਰੈਸਿਵ ਮੈਂਬਰ ਨੇ, ਸਾਰੇ ਵੀਰਾਂ ਨੇ ਇਹ ਇੱਕ ਹੀਲਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਮਾਫ਼ ਕਰਨਾ ਲੰਗਰ ਲਾਉਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਬਹੁਤੀ। ਅੱਜ ਦੇਖੋ ਸੰਸਾਰ ਕਿੱਥੇ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਜਦੋਂ ਡੇਂਗੂ ਫੈਲਦਾ ਸਾਨੂੰ ਬਲੱਡ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦਾ, ਸਾਨੂੰ ਦਵਾਈਆਂ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦੀਆਂ, ਇੱਕ ਇੱਕ ਰਾਤ ਦਾ 40-50 ਹਜ਼ਾਰ ਰੁਪਏ ਅਸੀਂ ਹੋਸਪਿਟਲ ਵਿੱਚ ਖਰਚ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਲੱਖਾਂ ਰੁਪਏ ਦੇ ਲੰਗਰ ਲਗਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਨਗਰ ਕੀਰਤਨ, ਸ਼ੋਭਾ ਯਾਤਰਾ, ਇੱਧਰੋਂ ਧਿਆਨ ਹਟਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਵਧੀਆ ਦਵਾਈਆਂ ਦਾ ਲੰਗਰ ਲਗਾਈਏ, ਹੈਲਥ ਸੈਂਟਰ ਖੋਲ੍ਹੀਏ, ਕਲੀਨਿਕ ਖੋਲ੍ਹੀਏ, ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਆਪਣੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਭੈਣ ਭਰਾ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਉਮਰ ਵੱਧ ਸਕੇ। ਇਹੀ ਸਾਡੀ ਸੱਚੀ ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ ਹੋਵੇਗੀ ਲਾਈਫ ਲਾਈਨ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਵੱਲੋਂ। ਮੈਂ ਇਹੀ ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ ਦਿੰਦਾ ਜੀ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਪ੍ਰਣਾਮ। ਭਗਵਾਨ ਨੇ ਕੁਛ ਦਾਨ ਰਾਸ਼ੀ ਨਿਕਾਲੀ ਹੈ, ਗੋਬਿੰਦ ਗੋਧਾਮ, ਸ਼੍ਰੀ ਜੀ ਗੋ ਸੇਵਾ ਸੁਸਾਇਟੀ, ਕੁਸ਼ਟ ਆਸ਼ਰਮ, ਇੱਕ ਜੋਤ, ਆਨਜਨ ਸੇਵਾ ਟਰੱਸਟ, ਜਿਨਕੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸ਼੍ਰੀ ਸ਼ਿਵਰਾਮ ਸਵਾਈ ਜੀ ਵੋ ਵੀ ਆਏ ਹੈ, ਜੋ ਉਨਕੇ ਵੀ ਪ੍ਰਤੀਨਿਧੀ ਆਏ ਹੈ, ਆਪਣਾ ਆਪਣਾ ਲਿਫਾਫਾ ਯਹਾਂ ਮਨ ਸੇ ਲੇ ਕਰ ਜਾਏ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਪੂਰੇ ਹੋਜਰੀ ਸਮਾਜ ਲੁਧਿਆਣਾ ਕੇ ਇਸ ਪਰਿਵਾਰ ਕੋ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਦਭਾਵਨਾ ਦੇਤਾ ਹੂੰ ਕਿ ਜੈਸੇ ਇਨਕੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਸ਼੍ਰੀ ਸਤੀਸ਼ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਪਹਿਲਵਾਨ ਵੋ ਸੇਵਾ ਕਰਤੇ ਥੇ, ਦਾਨ ਕਰਤੇ ਥੇ, ਉਨਕੇ ਬੱਚੋਂ ਸੇ ਵੀ ਵਹੀ ਉਮੀਦ ਕਰਤਾ ਹੂੰ ਕਿ ਜਿਸ ਪ੍ਰਕਾਰ ਆਜ ਇਤਨਾ ਇਕੱਠ ਇਕੱਠਾ ਹੋਇਆ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਬੱਚੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਕੇ ਪੰਛੀ ਨਾਲ ਬੱਚੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਸ਼੍ਰੀ ਪੂਨਮ ਚੰਦ ਜੀ ਸੇਠੀਆ ਜੀ ਦੀ ਤਰਫ ਸੇ ਵੀ ਸਭ ਦਾ ਆਭਾਰ ਵਿਅਕਤ ਕਰਤਾ ਹੂੰ, ਯਹਾਂ ਜੋ ਆਏ ਹੈ ਉਨ ਪਰਿਵਾਰ ਕੋ ਸ਼ੋਕ। ਅਬ ਜੋ ਹੈ ਰਸਮ ਪਗੜੀ ਹੋਗੀ, ਜੋ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਪਗੜੀ ਲੈ ਕਰਕੇ ਆਏ ਹੋਏ ਹਨ ਉਹ ਬੱਚੇ ਜਗਦੀਸ਼ ਹਰੇ ਸਵਾਮੀ ਜਯ ਦੀਨਾਨਾਥ।